सच है विपत्ति जब आती है कायर को ही दहलाती है। सूरमा नहीं विचलित होते, क्षण एक नहीं धीरज खोते, विघ्नों को गले लगाते हैं, कांटों में राह बनाते हैं, मुख से न कभी उफ कहते हैं, संकट का चरण न कहते हैं। जो आप पड़ता सब सहते हैं, उद्योग निरतनित रहते हैं, सूलों का मूल नसाने को, बड़ खुद विपत्ति पर छाने को। है कौन विघ्न ऐसा जग में टिक सके, वीर नर के मग में खम ठोक ठेलता है। जब नर पर्वत के जाते पांव उखड़, मानव जब जोर लगाता है, पत्थर पानी बन जाता है। गुण बड़े एक से एक प्रखर है छिपे मानवों के भीतर, मेदी में जैसे लाली हो, वर्तिका बीच उजियाली हो, बत्ती जो नहीं जलाता है, रोशनी नहीं बह पाता है, पीसा जाता जब इच्छुदंड। झरती रस की धारा अखंड मेहंदी जब सहती है, प्रहार बनती लालनाओं का सिंगार। जब फूल पिरोए जाते हैं हम उनको गले लगाते हैं, जब फूल पिरोए जाते हैं हम उनको गले लगाते हैं। वसुधा का नेता कौन हुआ, भूखंड विजेता कौन हुआ, अतुलित स्पेता कौन हुआ, नवधर्म प्रणेता कौन हुआ, जिसने न कभी आराम किया, विघ्नों में रहकर नाम किया। जब विघ्न सामने आते हैं सोते सोते से हम जग जाते हैं, मन को मरोड़ते हैं, पल पल तन को झंझोड़ते हैं, पल पल सतपथ की ओर लगाकर ही जाते हैं, हमें जगाकर ही। बाटिका और बन एक नहीं, आराम और एक नहीं, वर्षा अंधड़ आतप अखंड, पौरुष के हैं साधन प्रचंड, बन में प्रसून तो खिलते हैं, बागों में साल न मिलते हैं। कंकनियां जिनकी से सुगर छाया देता, केवल अंबर विविधाएं दूध पिलाती हैं, लोरी आंधियां सुनाती है, जो लाच्छा ग्रह में जलते हैं वे ही सूरमा निकलते हैं, बढ़कर विपत्तियों पर छाजा। मेरे किशोर मेरे ताजा, जीवन का रस छन जाने दे, तन को पत्थर बन जाने दे। तू स्वयं तेज भयकारी है, क्या कर सकती चिंगारी है, तू स्वयं तेज भयकारी है, क्या कर सकती चिंगारी है। बरसों तक वन में घूम घूम बाधा विघ्नों को चूम चूम, सहधूप छाओ पानी पत्थर, सहधूप घाम पानी पत्थर। पांडव आए कुछ और निखर, सौभाग्य न सब दिन सोता है, देखे आगे क्या होता है। मैत्री की राह बताने को, सबको सुमार्ग पर लाने को, मैत्री की राह बताने को, सबको सुमार्ग पर लाने को, दुर्योधन को समझाने को, भीषण विध्वंस बचाने को भगवान हस्तिनापुर आए, पांडव का संदेशा लाए, भगवान हस्तिनापुर आए, पांडव का संदेशा लाए। दो न्याय अगर तो आधा दो, पर इसमें यदि बाधा हो तो दे दो केवल 5 ग्राम, रखो अपनी धरती तमाम, हम वही खुशी से खाएंगे, परिजन पर हसीना उठाएंगे। दुर्योधन वह भी दे न सका, आशीष समाज की ले न सका, उल्टे हरि को बांधने चला, जो था असाध्य साधने चला। जब नाश मनुज पर छाता है, पहले विवेक मर जाता है, जब नाश मनुज पर छाता है, पहले विवेक मर जाता है। हरि ने भीषण हुंकार किया, अपना स्वरूप विस्तार किया, डगमग डगमग दिग्गज डोले, भगवान कुपित होकर बोले, जंजीर बढ़ाकर साथ मुझे, हाँ दुर्योधन बांध मुझे। यह देख गगन मुझ में लय है, यह देख पवन मुझ में लय है, मुझ में विलीन झंकार सकल मुझ में लय है, संसार सकल अमृत फूलता है, मुझ में संगार झूलता है, मुझ में उद्यांचल मेरा, दीप्त भाल भूमंडल, बच स्थल विशाल, भुज परति बंध को घेरे है, मैनाक मेरु पग मेरे है, दीप्ते जो ग्रह नक्षत्र निकर, सब है मेरे मुख के अंदर। द्रग हो तो दृश्य अकांड देख, मुझ में सारा ब्रह्मांड देख, चर अचर जीव जगत, क्षर अक्षर नश्चर मनुष्य सुर जाति अमर, सतकोटि सूर्य सतकोटि चंद्र, सतकोटि सरित सर सिंधु चंद्र, शतकोटि विष्णु ब्रह्मा महेश, शतकोटि विष्णु जलपति धनेश, शतकोटि रुद्र, शतकोटि काल, शतकोटि दंडभर लोकपाल, जंजीर बढ़ाकर साथ ने, हाँ दुर्योधन बांध मुझे। भूलोक अतल पाताल देख, गत और अनागत काल देख, यह देख जगत का आदि सृजन, यह देख महाभारत का रंगमृतकों से पटी हुई बू है, पहचान कहाँ इनमें तू है। अंबर में कुंतल जाल देख, पद के नीचे पाताल देख, मुट्ठी में तीनों काल देख, मेरा स्वरूप विकराल देख, सब जन्म मुझी से पाते हैं, फिर लौट मुझी में आते हैं। जीना से करती ज्वाल सघन, सांसों में पाता जन्म पवन, बढ़ जाती मेरी दृष्टि जिधर हंसने लगती है सृष्टि उधर, मैं अभी मूंदता हूं, लोचन छा जाता चारों ओर मरण। बांधने मुझे तू आया है, जंजीर बड़ी क्या लाया है,
बांधने मुझे तू आया है, जंजीर बड़ी क्या लाया है, यदि मुझे बांधना चाहे मन पहले तो बांध अनंत गगन। सूने को साध न सकता है वह बांध मुझे क्या सकता है, सूने को साध न सकता है वह बांध मुझे क्या सकता है। हित वचन नहीं तूने माना, मैत्री का मूल्य न पहचाना, तो ले मैं भी अब आता हूं, लो मैं तो ले मैं भी अब जाता हूं, अंतिम संकल्प सुनाता हूं, याचना नहीं है वरण होगा, जीवन जया की मरण होगा। टकराएंगे नक्षत्र निकर बरसेगी भू पर, वहीं प्रकर पर शेष नांग का डोलेगा, विकराल काल मुंह खोलेगा, दुर्योधन रण ऐसा होगा फिर कभी नहीं जैसा होगा। भाई पर भाई टूटेंगे, विष बाण मुंद से छूटेंगे, बाह्य संगाल सुख लूटेंगे, सौभाग्य मनुष्य के फूटेंगे, आखिर तू भवसाई होगा, हिंसा का परदाई होगा। आखिर तू भूसाई होगा, हिंसा का परदाई होगा। कि सभा सन्न सब लोग डरे चुप थे, या थे बेहोश पड़े केवल दो, नर नागाते थे धृतराष्ट्र विदुर सुख पाते थे, कर जोड़ खड़े प्रमुदित निर्भय दोनों पुकारते थे जय जय। भगवान सभा को छोड़ चले, करके रण गर्जन घोर चले, सामने कर्ण सकुचाया सा, आमिल चकित भरमाया सा, हरि बड़े प्रेम से कर धर कर ले चले, उसे अपने रथ पर रथ चला, परस्पर बात चली सब समदम की टेढ़ी गात चली, शीतल हो हरि ने कहा हाय, अब शेष नहीं कोई उपाय। ओ विवश हमें धनु धरना है, क्षत्रिय समूह को मरना है, मैंने कितना कुछ कहा नहीं, विष व्यंग कहाँ तक सहा नहीं, पर दुर्योधन मत वाला है, कुछ नहीं समझने वाला है, चाहिए उसे बस रण केवल, सारी धरती की मरण केवल। हे वीर तुम ही बोलो अकाम क्या, परंतु क्या वस्तु बड़ी थी 5 ग्राम, वह भी कौरव को भारी है, मत गई मुड़की मारी है, दुर्योधन को बोंधू कैसे, इस रण को अवरोधू कैसे। सोचो क्या दृश्य विकट होगा, रण में जब काल प्रकट होगा, बाहर शोणित की तप्त धार, भीतर विपदाओं की पुकार, निरसन भीषण बिलाएंगे, बच्चे अनाथ चिल्लाएंगे, चिंता है मैं क्या और करूं, शांति को छिपा किस ओट धरूं, सब राह बंद मेरे जाने। हाँ एक बात यदि तू माने, तो शांति नहीं जल सकती है, सम्राग्री अभी टल सकती है, पा मुझे धन्य है दुर्योधन, तू एकमात्र उसका जीवन, तेरे बल की है आस उसे, तुझसे जय का विश्वास उसे, तू संग न उसका छोड़ेगा, वह क्यों रण से मुख मोड़ेगा। क्या अघटनीय घटना कराल तू, प्रथा कुच्छिका प्रथम लाल बन, सूत अनादर सहता है, कौरव के दल में रहता है, सर चाप उठाए 8 प्रहार, पांडव से लड़ने हो तात्पर, माँ का स्नेह पाया न कभी, सामने सत्य आया न कभी, किस्मत के फेरे में पड़कर, या पाप प्रेम बसा दुश्मन के घर, निज बंधु मानता है पर को कहता है शत्रु सदोहर को, पर कौन दोष इसमें तेरा अब कहाँ, मान इतना मेरा चल होकर संग अभी मेरे है, जहां 5 भ्राता तेरे बिछड़े भाई मिल जाएंगे, हम मिलकर मोद मनाएंगे, कुंती का तू ही तनय ज्येष्ठ बलबुद्धिशील में परम श्रेष्ठ, मस्तक पर मुकुट धरेंगे हम, तेरा अभिषेक करेंगे हम, आरती समुद्र उतारेंगे, सब मिलकर पांव पखारेंगे, पदत्राण भीम पहनाएगा, धर्माचिप चमर डुलाएगा, पहरे पर पार्थ प्रवर होंगे, सहदेव नकुल अनुचर होंगे, भोजन उत्तरा बनाएगी, पांचाली पान खिलाएगी, आहा क्या दर्श सुबह होगा, आनंद चमत्कृत जब होगा, सब लोग तुझे पहचानेंगे, ऐसे असली स्वरूप में जानेंगे, खोई मणि को अब जब पाएगी, कुंती फूल न समाएगी, रण अनायास रुक जाएगा, कुरुराज स्वयं झुक जाएगा, संसार बड़े सुख में होगा, कोई न कहीं दुख में होगा, सब गीत खुशी के गाएंगे, तेरा सौभाग्य मनाएंगे। कुरुराज समर्पण करता है, साम्राज्य समर्पण करता है, यश मुकुट मान सिंहासन ले, बस एक भीख मुझको दे दे, कौरव को तजरन रोक सके, भूखा हर भावी शोक सके, सुन कर कर्ण अधीर हुआ, क्षण एक तनिक गंभीर हुआ, फिर कहा बड़ी वह यह माया है, जो कुछ आपने बताया है, दिनमण से सुनकर वही कथा मैं भोग चुका हूँ, ग्लानि व्यथा जब ध्यान जन्म का धरता हूँ, उन्मन यह सोचा करता हूँ, कैसी होगी वह माँ कराल निज तीन से, जो शिशु को निकाल धाराओं में धर आती है, अथवा जीवित दफनाती है, सेवती मास 10 तक जिसको पालती, उदर में रख
जीवन का अंश खिलाती है, अंतर का रुधिर पिलाती है, आती फिर उसको फेंक नहीं, नागिन होगी वह नार नहीं है। कृष्ण आप चुप ही रहिए, इस पर अधिक न कुछ कुछ भी कहिए। सुनता है सुनना चाहते तनिक सवन, जिस माँ ने मेरा किया जनन वह नारी नारी कुलपाती थी। सर्पनी सर्पनी परम विकराल विकराली थी, पत्थर समान उसका ही था। सुत से समाज बढ़कर प्रिय था, गोदी में आग लगा करके मेरा कुल वंश छिपा करके दुश्मन का उसने काम किया, माताओं को बदनाम किया। माँ का पै भी न पिया मैंने, उल्टे अभिशाप लिया मैंने। वह तो यशस्विनी बनी रही सबकी, भौ मुझ पर तनी रही। कन्या वह रही अपरिणीता, जो कुछ बीता मुझ पर बीता। मैं जाति गोत्र से दीनहीन, राजाओं के सम्मुख मलिन। जब रोज अनादर पाता है, कह शुद्ध पुकारा जाता है। पत्थर की छाती फटी नहीं, कुंती तब भी तो कटी नहीं। मैं सुत वंश में पलता हूँ, अपमान अनल में जलता हूँ। सब देख रही यह दृश्य प्रथा, माँ की ममता पर हुई वृथा। छिप कर भी तो सुध ले न सकी, छाया अंचल की दे न सकी। पांच तने फूली फली, दिन रात बड़े सुख में भूली। कुंती गौरव में चूर रही, मुझ पतित पुत्र से दूर रही। क्या हुआ कि अब बुलाती है, किस कारण मुझे बुलाती है? क्या 5 पुत्र हो जाने पर, सुध के धन धाम गंवाने पर, या महानाश के छाने पर, अथवा मन के घबराने पर नारियां सदैव हो जाती हैं, बिछड़ों को गले लगाती हैं। कुंती जिस भय से भरी रही, तज मुझे दूर हट खड़ी रही। वह पाप अभी भी है मुझ में, वह साप अभी भी है मुझ में। क्या हुआ कि वह डर जाएगा, कुंती को काट न खाएगा? सहसा क्या हाल विचित्र हुआ, मैं कैसे पुण्य चरित्र हुआ। कुंती का क्या चाहता हृदय मेरा, मेरा सुख या पांडव की जय। अभिनंदन नूतन क्या है, केशव यह परिवर्तन क्या है। मैं हुआ धनुधर जब नामी, सब लोग हुए हित के कामी। पर ऐसा भी था एक समय, जब यह समाज निष्ठुर निदय किंचित न स्नेह दर्शाता था, विष व्यंग सदा बरसाता था। उस समय सुअंक लगा करके, अंचल के तले छिपा करके, चुम्बन से कौन मुझे भर के ताड़ना ताप लेती थी। हर राधा को छोड़ भजू किससे, जन्नी है वही तजू किसको। हे कृष्ण जरा ये भी सुनिए, सच है कि झूठ मन में गुनिए। धूलों में था पड़ा हुआ किसका स्नेह, पा बड़ा हुआ किसने मुझको। सम्मान दिया न पता दे महिमावान किया। अपना विकास अवरुद्ध देख, सारे समाज को क्रुद्ध देख। भीतर जब टूट चुका था मन, आ गया अचानक दुर्योधन। निर्छल पवित्र अनुराग लिए, मेरा समस्त सौभाग्य लिए। कुंती ने केवल जन्म दिया, राधा ने माँ का कर्म किया। पर कहते जिसे असल जीवन देने आया, वह दुर्योधन वह नहीं, मिन माता से है बढ़कर सोदर भ्राता से है। राजा रंग से बना करके, यशमान मुकुट पहना करके, बाहों में मुझे उठा करके, सामने जगत के ला करके, कर्तव्य क्या क्या न किया उसने। मुझको नव जन्म दिया उसने, मैं ऋणी कर्ण का रोम रोम जानते। सत्य है सूर्य सोम, तन तन मन दुर्योधन का है। यह जीवन दुर्योधन का है, सुरपुर से भी मुख मोड़ूंगा, केशव में उसे न छोड़ूंगा। सच है मेरी आस उसे, मुझ पर अटूट विश्वास उसे। हाँ सच है मेरे ही बल पर ठाना है मैंने समर पर। मैं कैसा पापी हूंगा, दुर्योधन को धोखा दूंगा। रह साथ सदा खेला खाया, सौभाग्य सुयस उसने पाया, सौभाग्य सुयस उससे पाया। अब वह विपत्ति आने को है, घनघोर प्रलय छाने को है। तज उसे भाग यदि जाऊंगा, कायर कृतज्ञ कहलाऊंगा। मैं भी कुंती का एक तनय, जिसको होगा इसका प्रत्यय। संसार मुझे धिक्कारेगा, मन में वह यही विचारेगा। फिर गया तुरंत तब राज मिला, यह कर्ण बड़ा पापी निकला। मैं ही न सहूंगा भीष्म डंक, अर्जुन पर भी होगा कलंक। सब लोग कहेंगे और डर कर ही अर्जुन ने अद्भुत नीति कही। चल चाल गढ़ को फोड़ लिया, संबंध अनोखा जोड़ लिया। कोई भी कहीं न चुकेगा, सारा जग मुझ पर थूकेगा। तब त्यागशील जब योगदान मेरे होंगे, मिट्टी समान लोभी लालची कहलाऊंगा। किसको क्या मुख दिखलाऊंगा, जो आज आप कर रहे आर्य। कुंती के मुख से कृपाचार्य सुन वही हुए लज्जित होते, हम क्यों रण को सज्जित होते। मिलता न कर्ण दुर्योधन को, पांडव न कभी जाते वन को। लेकिन नौका तट छोड़ चली, कुछ पाता नहीं किस ओर चली। है बीच नदी की धारा है, सूझता न कुल किनारा है। ले लील भले यह दार, मुझे लौटना नहीं स्वीकार मुझे। धर्माधिराज का ज्येष्ठ बनूं, भारत में सबसे श्रेष्ठ बनूं। कुल की पोशाक पहन करके सिर उठा चलूं, कुछ तन करके इस झूठ मूठ रस में क्या है। केशव यह सुयस क्या है।
सिर पर कुलीनता का टीका, भीतर जीवन का रस फीका, अपना न नाम जो ले सकते, परिचय न तेज से दे सकते, ऐसा भी कुछ नर होते हैं, कुल को खाते और खोते हैं विक्रमी पुरुष, लेकिन सिर पर चलता न छत्र पुरखों का। धर अपना बल तेज जगाता है, सम्मान जगत से पाता है, सब देख उसे ललचाते हैं, कर विविध यत्न अपनाते हैं, कुल जाति नहीं साधन मेरा, पुरुषार्थ एक बस धन मेरा, कुल ने तो मुझको फेंक दिया, मैंने हिम्मत से काम किया, अब वंश चकित बरमाया है, खुद मुझे ढूंढने आया है। लेकिन मैं लौट चलूंगा क्या, अपने प्रण से विचरूंगा क्या, रण से कुरुपति का विजय वरण, या पार्थ हाथ कर्ण का मरण। हे कृष्ण यही मति मेरी है, तीसरी नहीं गति मेरी है, मैत्री की बड़ी सुगध छाया, शीतल हो जाती है काया, धिक्कार योग्य होगा वह नर, जो पाकर भी ऐसा तरवर हो अलग खड़ा कटवाता है, खुद आप नहीं कट जाता है। जिस नर की बाह गही मैंने, जिस तुर की चाह गई मैंने, उस पर ना बार चलने दूंगा, कैसे कुठार चलने दूंगा, जीते जी उसे बचाऊंगा या आप स्वयं कट जाऊंगा। मित्रता बड़ा अनमोल रतन, कब उसे तोल सकता है, धन धरती की तो है क्या बिसात, आ जाए अगर बैकुंठ हाथ, उसको भी न्यछावर कर दूंगा, कुरुपति के चरण में धर दूंगा। सिर लिए स्कंद पर चलता हूं, उस दिन के लिए मचलता हूं, यदि चले बज दुर्योधन पर ले लूं बढ़कर, अपने ऊपर कटवा दूं उसके लिए गला, चाहिए मुझे क्या और भला, सम्राट बनेंगे धर्मराज या पाएगा कुरुरज ताज, लड़ना भर मेरा काम रहा, दुर्योधन का संग्राम रहा, मुझको अनकही कुछ पाना है, केवल ऋण मात्र चुकाना है। कुरुराज चाहता मैं कब हूँ, साम्राज्य चाहता मैं कब हूँ, क्या नहीं आपने भी जाना, मुझको न आज तक पहचाना, जीवन का मूल्य समझाता हूँ, धन को मैं धूल समझता हूँ, धनराशि जोगन लक्ष्य नहीं, साम्राज्य भोगन लक्ष्य नहीं, भुजबल से कर संसार विजय, अंगनित समृद्धियों का संचय दे दिया मित्र दुर्योधन को, तृष्णा छू भी न सकी मन को, वैभव विलास की चाह नहीं, अपनी कोई परवाह नहीं, बस यही चाहता हूँ केवल, दान की देव सरिता निर्मल करतल से जरती रहे सदा, निर्धन को बढ़ती रहे सदा, तुच्छ राज्य क्या है केशव पाता क्या, नरकर प्राप्त वियो चिंता प्रभूत, अतलप्य हास कुछ चाकचिक्य कुछ पल विलास, पर वह भी यही गंवाना है, कुछ साथ नहीं ले जाना है। मुझसे मनुष्य जो होते हैं, कंचन का भार न ढोते हैं, पाते हैं धन बिखराने को लाते हैं, रतन लुटाने को जग से न कभी कुछ लेते हैं, दान ही हृदय का देते हैं, प्रसादों के कनकाब शिखर होते, कबूतरों के ही घर महलों में गरुड़ न होता है, कंचन पर कभी न सोता है, रहता है वह कभी पहाड़ों में, सैलों की फटी दरारों में, होकर सुख समृद्धि के अधीन मानव होता, निज तप छीन सत्ता किरीट मणिमय आसन करते, मनुष्य का तेज हरण नर विभ हेतु ललचाता है, पर वही मनुष्य को खाता है, चांदनी पुष्प छाया में पल, नर भले बने सुमुधर कोबल, पर अमृत क्लेश का पिए बना, आताप अंधड़ में जिए बिना वह पुरुष नहीं कहला सकता, विग्रह को ही नहीं हिला सकता, उड़ते जो झंझावतों में पीते सो बारी प्रपातों में सारा आकाश ऐन, जिनका बिस्तर भुजंग भोजन जिनका, वे ही फानी बन छुड़ाते हैं, धरती का हृदय जुड़ाते हैं। मैं गरुण कृष्ण में पक्षीराज, सिर पर ना चाहिए मुझे ताज, दुर्योधन पर है विपद घोर सकता, न किसी विधि उसे छोड़ रणखेत पाटना है, मुझको अहिपास काटना है, मुझको संग्राम सिंधु लहराता है, सामने प्रलय घबराता है, रह रहकर भुजा फड़कती है, बिजली सी नसें कड़कती हैं, चाहता तो रंत में कूद पड़ूं, जीतू की समर न डूब मरूं, अभी देर नहीं कीजिए केशव, अवसेर नहीं कीजिए केशव, धनु की डोरी तन जाने दे, संग्राम तुरंत ठन जाने दे, पांडवी तेज लहराएगा, संसार ज्योति कुछ पाएगा, पर एक विनय है मधुसूदन मेरी, एक जन्म कथा गोपन मत कभी युधिष्ठिर से कहिए, जैसे हो इसे छिपा रहिए वे इसे जान यदि पाएंगे, सिंहासन को ठुकराएंगे, साम्राज्य न कभी स्वयं मिलेंगे, सारी संपत्ति मुझे देंगे, मैं भी न उसे रख पाऊंगा, दुर्योधन को दे जाऊंगा, पांडव वंचित रह जाएंगे, दुख से न छूट वो वे पाएंगे। अच्छा अब चला प्रणाम, आ रहे हो सिद्ध समर के शीघ्र कार्य, रण में ही अब दर्शन होंगे सारे, सार से चरण स्मरण होंगे, जय हो दिनेश नव में बिहरे भूतल में, दिव्य प्रकाश भरे रथ से राधे उतार आया, हरि के मन में विस्मय छाया, बोले कि वीर सतबार धन्य, तुझ सा न मित्र कोई अनन्य, तू गुरुपति का नहीं
का ही नहीं प्राण नरता का है भूषण महान। सभी को जय श्री कृष्णा। ये रश्मि रथी है, कृपया इसको पूरा सुने और लाइक और फॉलो जरूर करें, सब्सक्राइब करें। आप सभी का धन्यवाद। जो रामधारी दिनकर द्वारा लिखी गई है। धन्यवाद।